अभी जो रिएक्शन हम लोग करेंगे उसमें क्या करेंगे, हम एसिड को रिएक्ट कराएंगे जिंक के साथ। ठीक है, जिंक इज अ मेटल। तो बताओ मेटल और एसिड रिएक्ट करके क्या होगा, सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस रिलीज होगा। और हाइड्रोजन गैस का टेस्ट कैसे करेंगे हम लोग, पॉप साउंड से टेस्ट करेंगे। ठीक है, इसमें हम लोग ना पहले जिंक मेटल को उसमें पुट करते हैं। ठीक है, अब जिंक मेटल को हम लोग रिएक्ट करा रहे हैं किसके साथ, HCl के साथ। ठीक है, एसिड हम इसमें पुट करते हैं। अब देखो इसमें साउंड कैसा आना चाहिए, पॉप साउंड आना चाहिए, हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रहा है। ठीक है, ठीक है, तो ये हमारा एसिड और मेटल का रिएक्शन, और हम लोग ये हाइड्रोजन गैस का भी कंफर्मेशन कर लिया। ठीक है।